देखो फ्रेंड्स कितना काशी हो रही है मेरा गॉड। भागो सबको वेलकम मेरे चैनल पे, ऑल गाइस को वेलकम फ्रेंड्स। थोड़ा रुको, पानी पियेंगे। ओरिजिनल बहुत दिन से हो रही है मेरा, कितना काम था देखो मेरा बहुत। काम करने की थोड़ा लेटेंगे बहुत मेरा भूख पीठ बहुत मेरा जलन होती है।
फ्रेंड्स देखो, बैक पर बहुत दिन से मेरा हो रही है, ये दवाई चल रही है तभी मेरा कभी गर्मी कभी ठंडी, ठंडी गर्मी से ही हुआ है मेरा ये एकदम, इसीलिए हम थोड़ा कम वीडियो बनाते हैं। फ्रेंड्स ज़रूर ज़रूर सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स को, रिलेटिव फ्रेंड्स को, क्योंकि आगे ले चलिए। तो आज के इतना ही फ्रेंड्स। देखो काम तो करना पड़ेगा, थोड़ा घर के काम कैसे निपटाते हैं हम, थोड़ा थोड़ा करके निपटाते हैं बहुत दिन से। काशी होके मेरा तबीयत एकदम ख़राब हो गया आज के लिए, देखो आँख मुख कैसे हुआ। बाय।